Dear students, today in this lecture, we will discuss about the crystal field splitting of tetrahedral complexes. So in the previous lecture, I have taught you about the d orbitals, about the tetrahedral geometry in a cube, and about the arrangement of different d orbitals in a tetrahedral complex. And after that, you have to understand about the crystal field splitting of tetrahedral complexes. So how the tetrahedral complexes splitting is different from that of octahedral splitting, because the d orbitals, they are present in the different position in the particular geometry. In octahedral complexes, they are present in different way, and in tetrahedral complexes, they are present in different way. Now, first of all, I will show you the position of the d orbitals in the this tetrahedral complex in the cubic geometry. So again, I am showing you the slide which shows you about the position of different d orbitals in the cubic geometry to show their position in a tetrahedral complex. So again, I am showing you, this is the case where the d orbital is present at the faces of this cube. So this is one face and this is the another face. So this yellow colored lobe is across this face, in middle of this face, while this orange lobes, they are present in across this face and this face. So these two faces, the d orbitals, they are present at these two faces. In case of dz square, you will find that these two lobes, they are present at this face and this face. So these two kind of orbitals, they are present at the faces, at the middle of the faces. And you can see that this middle of the face is far away from these ligands. This is one ligand and this is another ligand. Likewise, you will find the middle condition of this face is far away from these ligands. Now see the situation of the d orbitals in case of these three orbitals, dxy, dyz and dzx. You will find that their lobes, they are present at the edges. So this is one edge and this is the opposite edge. The orange, the lobes, they are present at the across the edge, and these green, the lobes, they are present across these edges. Again, you will find that in the edges, these ligands, they are near to this lobe. If you see the situation of dx square y square, then you will find that this lobe is far away from this ligand and this ligand, because they are present at the faces, while these three orbitals, they are present at the edges. So at the edges, these ligands, they are near to the edges. You can see this ligand and this lobe, they are near. But if a lobe is present here in between the face, then this lobe is far away from this ligand. If we compare the condition of these two d orbitals and these three d orbitals, then we will find that this lobe is near to this ligand. This lobe is more near to this ligand as compared if the lobe is present here. If the lobe is present here. So if the lobe is present here, then the distance is more. Likewise, in case of dyz orbital also, you will find that this lobe is present at this edge. Okay. And this second orange lobe is present at this edge. So this lobe is near to this ligand. This orange ligand, this lobe is near to the L3 ligand, while this lobe is near to the L4 ligand. Okay, now you can see these green lobes. This is near to this L1 ligand and this is near to this L4 ligand. So you will find these
3D orbitals, they are more near to these ligands as compared to these orbitals. This lobe is near to L4 and L1, but not as near as the lobes of these d orbitals. तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये जो दो d orbitals हैं, ये d orbitals ये कहाँ से होते हुए जा रहे हैं? फेस से. तो आप देखेंगे फेस पर जब ये लोब प्रेजेंट होगा तो वो इन लिगेंड से दूर होगा. और ऐसे ही आप देखेंगे जो डी ऑर्बिट डी जेड स्क्वायर ऑर्बिटल है ये L4 और L1 से दूर होगा. लेकिन अगर ये लिगेंड्स एजेस में प्रेजेंट होंगे तो ये जो ऑरेंज लिगेंड आप देख रहे हैं, दिस लोब देख रहे हैं, तो ये किसके पास में? देखिए L2 के पास में. और ये वाला जो ऑरेंज है किसके पास में? L3 के पास में. ये ग्रीन वाला किसके पास में? L1 के पास में. और ये वाला ग्रीन किसके पास में? L4 के पास में. तो आप ये देख सकते हैं क्योंकि ये जो लिगेंड्स हैं वो एजेस के कॉर्नर्स पे प्रेजेंट हैं, तो इस क्यूब के कॉर्नर पे ये प्रेजेंट हैं, इसलिए ये जो लोब हैं वो ज़्यादा पास हैं इन लिगेंड्स के बजाय डीएक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर एंड डी जेड स्क्वायर के, जिनके लोब्स इन दोनों से दूर हैं. तो मेन जो बात इसमें हम मेरी निकल के आई है कि टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस दे आर डिफरेंट फ्रॉम दैट ऑफ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस, जहाँ पर आपने देखा था कि डीएक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर एंड डी जेड स्क्वायर दे आर नियर टू दी लिगेंड्स क्योंकि वो वहाँ से होते हुए जा रहे थे. लेकिन अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये जो दो डी ऑर्बिटल्स हैं दे आर फार अवे फ्रॉम दीज लिगेंड्स एज कंपेयर टू दीज 3D ऑर्बिटल्स विच आर मोर नियरर टू दी दे आर नियरर टू दीज लिगेंड्स. तो जो ऑर्बिटल्स लिगेंड के पास में होंगे उनकी स्प्लिटिंग ज़्यादा होगी, और जो लिगेंड से दूर होंगे उनकी स्प्लिटिंग क्या होगी? कम होगी. तो अब आप देखेंगे ये बदल गया, ये बिल्कुल अपोजिट हो गया है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स से जो स्प्लिटिंग है पैटर्न टेट्राहेड्रल की, क्योंकि ये दोनों लिगेंड्स क्या हैं? ये लिगेंड से दूर है. तो अगर ये ऑर्बिटल्स लिगेंड से दूर हैं तो इन ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनका रिपल्शन कम होगा, तो उन रिपल्शन कम होगा दैट मीन्स एनर्जी विल बी लेस. एंड वाइल इन केस ऑफ दीज थ्री ऑर्बिटल्स, इन थ्री ऑर्बिटल्स के केस में क्या होगा? ये लिगेंड की अधिक नज़दीक हैं एज कंपेयर टू दीज टू ऑर्बिटल्स. तो ये तीन जो DXY, DYZ एंड DZX हैं ये लिगेंड्स के ज़्यादा नज़दीक हैं इनके लोब्स, तो इनके अंदर जो डी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे उनका रिपल्शन अधिक होगा, और DX स्क्वायर वाई स्क्वायर एंड DZ स्क्वायर के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनका रिपल्शन कम होगा. तो आप ये देखेंगे कि अगेन यहाँ पर स्प्लिटिंग होगी ड्यू टू टेट्राहेड्रल फील्ड की वजह से क्या होगी? अगेन स्प्लिटिंग होगी, और इस स्प्लिटिंग का जो पैटर्न है बिल्कुल अपोजिट होगा ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस से. तो आपको ये दिखाती हूँ मैं नेक्स्ट स्लाइड में. आप देखेंगे कि ये जो सो दिस इज द स्प्लिटिंग पैटर्न ऑफ डी ऑर्बिटल. यू विल फाइंड दीज आर द 5D ऑर्बिटल्स ऑफ अ फ्री मेटल आयन. ये एक फ्री मेटल आयन के डी ऑर्बिटल्स हैं डी जनरेट, जिनकी एनर्जी आप देख रहे हैं बराबर है. इन पांचों ऑर्बिटल्स की एनर्जी बराबर है. अगर स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड हो तो, दिस इज द हाइपोथेटिकल सिचुएशन अगेन, अगर स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड होता यानी लिगेंड्स बिल्कुल बराबर तरीके से अप्रोच कर रहे होते, डी ऑर्बिटल्स सारे के सारे डी ऑर्बिटल्स को अगर बराबर तरीके से अप्रोच कर रहे होते तो ये कंडीशन होती, और ये एक एवरेज एनर्जी कंडीशन है स्फेरिकल क्रिस्टल फील्ड की. लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है? चार लिगेंड आ रहे हैं और वो चार टेट्राहेड्रॉन के कॉर्नर से आ रहे हैं, तो इस वजह से आप देखेंगे कि स्प्लिटिंग होगी. बट इस स्प्लिटिंग में जो ई सेट है इनकी एनर्जी तो कम हो जाएगी, यानी डीएक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर एंड डीजेड स्क्वायर की एनर्जी कम हो जाएगी, और ये जो T2 सेट है इसकी एनर्जी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी. जबकि आपने स्प्लिटिंग देखी इन केस ऑफ ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स, आपने देखा कि जो T2G सेट था उसकी एनर्जी कम थी और जो EG सेट था उसकी एनर्जी अधिक थी. तो ये बिल्कुल अपोजिट है टेट्राहेड्रल की स्प्लिटिंग. और आप ये देखेंगे कि हमने यहाँ पर E लिखा है. क्यों लिखा है E? इसलिए लिखा है
क्योंकि यहाँ पर हम जी का यूज़ नहीं कर पाएंगे। हम यहाँ पर जी का यूज़ क्यों नहीं कर पाएंगे? हम यहाँ पर जी का यूज़ इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स में क्या नहीं होता है? सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती है, इसलिए हम यहाँ पर जी का यूज़ नहीं कर पाएंगे। और ऐसे ही आप देख रहे हैं, यहाँ पर हमने टी टू लिखा है तो इसको भी हम टी टू जी नहीं लिख पाएंगे क्योंकि ये क्या है, ये जो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स है इसमें सेंटर ऑफ सिमेट्री नहीं होती है। तो ये आपने देखा, इसको हमने ई लिखा टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्स के लिए, इसको हमने टी टू लिखा, अब हम ई जी और टी टू जी नहीं लिखेंगे। दूसरा आप देखेंगे कि ये जो ई ऑर्बिटल्स हैं इनका स्टेबलाइजेशन हुआ है, मतलब इनका रिपल्शन कम हुआ है क्योंकि ये डायरेक्ट अप्रोच में एकदम नज़दीक नहीं थे लिगेंड्स के, तो ये इनका क्या हो गया, स्टेबलाइजेशन हुआ, यानी इनकी एनर्जी कम हुई और टी टू की एनर्जी बढ़ गई, तो इसका क्या हुआ, डी स्टेबलाइजेशन हुआ। यहाँ पर जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग होगी दैट इज द डिफरेंस बिटवीन दीज टू ऑर्बिटल्स ई एंड टी टू। तो जो डिफरेंस होगा वो टी टू एंड ई के बीच में होगा और उसे हम क्या कहेंगे, डेल्टा टी, वो क्या होगा, डेल्टा टी होगा। तो ये जब हम देखेंगे कि कितने से इसका स्टेबलाइजेशन हो रहा है, ई का पॉइंट माइनस पॉइंट सिक्स डेल्टा टी, या हम इसको कहेंगे सिक्स डेल्टा क्यू और डी क्यू, एंड जो डी स्टेबलाइजेशन हो रहा है टी टू जी सेट का वो हो रहा है प्लस पॉइंट फोर डेल्टा टी और इसको हम कहेंगे फोर डी क्यू। तो बेरी सेंटर से ये जो एनर्जी है वो पॉइंट प्लस पॉइंट फोर डेल्टा टी अधिक होगी और बेरी सेंटर से ई की जो एनर्जी है वो माइनस पॉइंट सिक्स डेल्टा टी कम होगी। सो दिस इज ऑल अबाउट द स्प्लिटिंग ऑफ द टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस इन टेट्राहेड्रल फील्ड। तो टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस की क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग में क्या होगा, ई सेट की एनर्जी कम होगी और टी टू सेट की एनर्जी अधिक होगी और जो क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग होगी उसको हम क्या कहते हैं, डेल्टा टी। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस के केस में हम इसे क्या कहते थे, डेल्टा ओ, यहाँ पर हम क्या कहेंगे, डेल्टा टी। सो दिस इज ऑल अबाउट द क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग ऑफ टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस। और ए आपके लिए हेल्पफुल है क्योंकि अब अगर आप जान गए हैं कि इसकी स्प्लिटिंग कैसे होगी, देन यू कैन सजेस्ट अबाउट द फीलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन दीज ई एंड टी टू। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द फीलिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन द डी ऑर्बिटल्स इन केस ऑफ टेट्राहेड्रल कॉम्प्लेक्सेस एज पर क्रिस्टल फील्ड थ्योरी। सो दिस इज ऑल अबाउट दिस लेक्चर। थैंक यू वेरी मच।